बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वेदर लवर्स। अक्टूबर के आखिरी 2 हफ्तों के दौरान यानी 17 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के दौरान गैर मामूली तौर पर मगरबी हवाओं के 3 सिलसिले, जी हाँ वेदर लवर्स, 3 सिलसिले मुल्क के बालाई और वस्ती और कुछ जनूबी इलाकों में गरज चमक, तेज हवाओं और आंधी के साथ बारिश, यालाबारी और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का बायस बन सकते हैं। इन तीनों सिलसिलों के बारे में तफसीलात वीडियो में मौजूद हैं। बदलते मौसमों और बारिशों, ठंडी हवाओं, सर्दी से मुतल्लक ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए बराए मेहरबानी वेदर लवर्स चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक आने वाले चंद रोज़ मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहने के बाद 17 से 20 अक्टूबर के दौरान बारिशों का पहला सिलसिला मुल्क के सिर्फ बालाई और कुछ शुमाल मशरकी इलाकों कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खित्ता पठवार, लाहौर, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला गुजरात और फैसलाबाद डिवीजन, सरगोदा डिवीजन के चंद एक इलाकों में बारिश का बायस बन सकता है। इस दौरान कश्मीर से मुल्का शुमाल मशरकी पंजाब के बाज़ इलाकों में पोस्ट मानसून हवाओं के बायस सियालकोट और मुल्का इलाकों में तूफ़ानी और मूसलाधार बारिशें, यालाबारी भी हो सकती है। इस दौरान पहाड़ी इलाकों में एक मरतबा फिर से बर्फबारी मुतवक्के है, जिसकी वजह से मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में ठंडी हवाओं के बायस सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा मुतवक्के है। वेदर लवर्स, बारिशों का 17 से 20 अक्टूबर वाला सिलसिला सिर्फ बालाई इलाकों तक महदूद रहेगा। पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के दीगर इलाकों में इस दौरान मौसम खुश्क रहने की तवक्को है। लेकिन वेदर लवर्स, अक्टूबर के आखिरी एक हफ्ते के दौरान खुसूसन 23 अक्टूबर तक 31 अक्टूबर के दौरान मगरबी हवाओं के ताकतवर सिलसिलों के बायस मुल्क के ज़्यादातर बालाई और बाज़ वस्ती इलाकों में खुसूसन कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, लाहौर, सियालकोट, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खित्ता पठवार, मुल्तान, रहीम यार खान, भावलपुर, भावलनगर, डेरा गाजी खान, सरगोदा, फैसलाबाद, झंग, मियांवाली समेत पंजाब के ज़्यादातर इलाकों और पिशावर, कोहाट, एबटाबाद, बनू, डेरा इस्माइल खान समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के भी ज़्यादातर इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं, आंधी के साथ बारिशें, यालाबारी और पहाड़ी इलाकों में शदीद बर्फबारी का इम्कान है। इस दौरान बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश और शदीद यालाबारी भी हो सकती है, इसलिए किसानों और शहरियों से एहतियात की अपील की जाती है। अक्टूबर के आखिरी हफ्ते के दौरान शुमाल मशरकी बलूचिस्तान और सुबह सिंध में भी कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश के इम्कान बन सकते हैं। वेदर लवर्स, आने वाले दिनों में इन बारिशों की शिद्दत और फैलाव में मज़ीद तब्दीलियाँ रूनमा हो सकती हैं, जिनके बारे में आपको वक्तन फ़वक्तन अपडेट करते रहेंगे। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।